अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ड्रीम इलेक्ट्रिकल चैनल। मेरा नाम है तनवीर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एलईडी बल्ब को कैसे रिपेयर करते हैं। दोस्तों, ये आपके सामने हैवेल्स का 7 वाट का एलईडी बल्ब है। आज मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे रिपेयर करते हैं। दोस्तों, आप इसको घर में भी रिपेयर कर सकते हैं। आज मैं आपको इसी के बारे में जानकारी दूंगा। दोस्तों, सबसे पहले हम इसका डिफ्यूज़र जो है वो डिफ्यूज़र खोल लेते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं बहुत पानी जमा हो गया है इसमें। उसके बाद हम देखेंगे इसकी जो एलईडी स्ट्रिप है, ये इसमें कोई एलईडी तो बर्न नहीं हुआ है। दोस्तों, ऐसे पता चलता है इसी जो एलईडी स्ट्रिप है वो सब ठीक है। इसका मतलब इसकी जो पावर सप्लाई है वो ख़राब हो गई है। उसके लिए हमें ये ऊपर का ये होल्डर है ये खोलना पड़ेगा। सबसे पहले हम इस सोल्डरिंग आयरन से इसको डिसोल्डर करेंगे और इसको ऊपर उठाएंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने इसे किस तरह से डिसोल्डर किया है। अब हम इसको ऊपर उठाएंगे और इसकी पावर सप्लाई को बाहर निकालेंगे। हमने इसको खोल लिया है। अब हम इसकी पावर सप्लाई को बाहर निकालेंगे। सबसे पहले हमें एक स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत होगी जो हम इसमें डाल देंगे और उसको थोड़ा हैमर से या प्लायर से मार देंगे, जिससे हमारी जो एलईडी स्ट्रिप है वो बाहर निकलेगी। ये फिक्स होती है, बंद होती है। अब इसको प्लायर से थोड़ा मार लीजिए इस तरह से, धीरे से। दोस्तों, देख लीजिए इसकी जो ये एलईडी स्ट्रिप है वो बाहर निकल गई है। अब हम इसकी जो पावर सप्लाई है वो भी बाहर निकालते हैं। दोस्तों, ये रही इस एलईडी की पावर सप्लाई। दोस्तों, अब हम इसको चेक करेंगे इसमें क्या क्या फॉल्ट्स आए हैं। सबसे पहले हम दोस्तों इसका जो फ्यूज़ होता है, आप देख सकते हैं ये फ्यूज़ जल जाता है। सबसे पहले इस फ्यूज़ रजिस्टर का कंटिन्यू टेस्ट करते हैं। हमने मीटर को कंटिन्यू मोड पर डाल दिया है। अब हम इसका कंटिन्यू टेस्ट कर लेते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं मीटर ने कोई रीडिंग नहीं दिखाई है। उसका मतलब ये जो फ्यूज़ है ये इसका जल गया है। हम पहले इसको डिसोल्ड करते हैं और इसी जगह नया फ्यूज़ लगाते हैं। दोस्तों, पहले इस फ्यूज़ रजिस्टर को बाहर निकालते हैं, डिसोल्डरिंग करते हैं। उसके बाद इसकी जगह नया हम एक फ्यूज़ लगाएंगे। दोस्तों, ये इसका फ्यूज़ जो जल गया था, अब हम इसी जगह नया फ्यूज़ लगाएंगे। दोस्तों, ये रहा फ्यूज़। अब हम इसकी जगह ये फ्यूज़ लगाएंगे। आप इसको किसी भी तरह लगा सकते हैं, इसमें कोई पॉजिटिव नेगेटिव या पोलैरिटी नहीं होती है। अब हम इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। हमने इसके फ्यूज़ को डाल दिया, अपनी जगह डाल दिया है। अब हम इसको सोल्डरिंग करते हैं। दोस्तों, इसके बाद अब हम चेक करेंगे इसमें जो लगा होता है ये ब्रिज रेक्टिफायर, उसका भी हम टेस्ट करेंगे कि वो तो शॉर्ट नहीं, वो भी शॉर्ट हो जाता है। फ्यूज़ तब जल जाता है जब हमारा ये जो ब्रिज रेक्टिफायर वो शॉर्ट होता है और इसका जो वीडीआर है वो भी शॉर्ट हो जाता है। पहले हम इसकी ब्रिज रेक्टिफायर को टेस्ट कर लेते हैं। मीटर को आप कंटिन्यू मोड पर रख लीजिए और उसको टेस्ट कर लीजिए। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा मीडियम ये कंटिन्यू दिखा रहा है। उसका मतलब ये जो ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ पर लगा है ये बिल्कुल शॉर्ट सर्किट है। अब हम इसको बाहर पहले हम इसका ये ब्रिज रेक्टिफायर है इसको बाहर निकालेंगे। अब सोल्डरिंग आयरन की मदद से हम ये जो हमारे पास एक और पुराना सर्किट है इसमें ये ब्रिज रेक्टिफायर लगा है, ये बिल्कुल मगर ठीक है। ये ब्रिज रेक्टिफायर हम यही इसमें लगाएंगे। पहले हम ये ब्रिज रेक्टिफायर बाहर निकालते हैं। दोस्तों, आराम के साथ आपको इसे निकालना होगा। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने इसको बाहर निकाल दिया है। अब हम इसकी जगह नया ब्रिज रेक्टिफायर लगाते हैं जो हम और एक एलईडी बल्ब का जो सर्किट है उसमें निकाल देते हैं, क्योंकि इस एलईडी बल्ब की ऐसी ख़राबी मगर इसका जो ब्रिज रेक्टिफायर है वो इसका ठीक है। दोस्तों, हमने इसका जो ये रेक्टिफायर है ये बाहर निकाल दिया है। अब हम इसको लगाएंगे। दोस्तों, आपको यहाँ पर एक ध्यान रखना होगा, इसमें जो इनपुट देना है और आउटपुट वो आपको सही तरीके से लगाना होगा। और आपने उल्टा लगा दिया तो ये ब्रिज रेक्टिफायर फट सकता है, जल जाएगा। जिस तरह से आपने पुराना निकाल दिया उसी तरह से आपको अपने कनेक्शन अपनी जगह पर लगाने हैं।
अब इसको अपनी जगह लगाते हैं। इसका जो आउटपुट है वो ऐसे की तरफ लगाते हैं, इनपुट आपको इसके फ्यूज़ रजिस्टर की तरफ लगाना होगा। दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिए, क्योंकि आपको बहुत सी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, जिससे आप एलईडी बल्ब को खुद रिपेयर कर सकते हैं। या अगर आप एक टेक्नीशियन हैं तो आपको सीखने की कोई ज़रूरत नहीं, अगर फिर भी देखेंगे वो आपकी मर्ज़ी है। ज़्यादातर वीडियो उन भाइयों के लिए है जो एलईडी बल्ब रिपेयर करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसकी जो इनपुट है इसकी सोल्डरिंग कर ली है। अब हम इसका जो आउटपुट साइड है, यहाँ से डीसी डायरेक्ट करंट आउटपुट देता है, उसकी हम अब सोल्डरिंग करेंगे। और ध्यान रहे ये जो कनेक्शन है इनको शॉर्ट सर्किट नहीं करना है, नहीं तो आपका फ्यूज़ जो है वो फिर उड़ जाएगा। तो रजिस्टर जो आपने नया लगाया है वो फिर उड़ जाएगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, जब भी आप सोल्डरिंग करें तो पेस्ट लगाकर सोल्डरिंग करें। मैंने भी पेस्ट लगाया था, मगर मैं वीडियो को थोड़ा बीच बीच में काट रहा हूँ, जिसकी वजह से आप देख नहीं पाते, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा होता। सोल्डरिंग अच्छी तरह से कर लीजिए और शॉर्ट सर्किट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और दोस्तों कभी कभार इसके पीछे जो इस ब्रिज रेक्टिफायर के पीछे जो लगा होता है VDR ब्लू कलर का, वो कभी कभार जल जाता है, उसको भी आपको चेंज करना पड़ेगा। मतलब इसमें VDR ठीक है। दोस्तों अब हम इसमें ये सर्किट लगाएंगे और आपको ध्यान रखना होगा, आपको इसका पॉजिटिव नेगेटिव जो है वो सही डायरेक्शन में देना होगा। उसके बाद दोस्तों अब हम ये जो सीरीज टेस्ट लैंप है आप देख रहे हैं इसमें लगाएंगे। अगर हमारा सर्किट फिर से शॉर्ट होगा तो ये आप जो लैंप देख रहे हैं इनकैंडेसेंट लैंप, इसकी जो लाइट वो जल जाएगी। और हमारा बल्ब ठीक होगा तो हमारा जो एलईडी बल्ब है ये रोशनी शो करेगा, इसमें लाइट जल जाएगी। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा एलईडी बल्ब अब रिपेयर हो गया है, ये अच्छी तरह से अब वर्क करने लगा। दोस्तों अब हम इस बल्ब को जल्दी से असेंबल करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इस बल्ब को असेंबल किया है। अब हम इस बल्ब का फाइनल टेस्ट कर लेते हैं। पहले इस बल्ब को हम इस होल्डर में लगाते हैं और इस बोर्ड का स्विच ऑन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारा बल्ब अच्छी तरह से वर्क करने लगा है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।